हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी ऐप के बारे में बताऊंगा जिससे आप अपने घर बैठे ही देख सकते हैं कि कौन सी ट्रेन किस टाइम है और कौन सी ट्रेन किस टाइम कहाँ रुकेगी। ये ऐप हमारे मोबाइल में होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम कभी भी ट्रेन से सफ़र करते हैं या रेगुलर भी सफ़र करते हैं, इसलिए हमारे मोबाइल में ये ऐप होनी ज़रूरी है। इस ऐप से हम जान सकते हैं कि कौन सी ट्रेन किस टाइम से कहाँ से चली है, किस टाइम कहाँ आएगी और किस टाइम कौन से स्टेशन पे है। चलो तो मैं उस ऐप का देर ना करता हूँ, आपको उस ऐप के बारे में बताता हूँ। उससे पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए कि मेरी वीडियो कैसी लगी, क्योंकि मेरा चैनल नया है, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। चलो मैं आपको उस ऐप पर लेकर चलता हूँ। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें जाना है अपने ऐप स्टोर में, और ऐप स्टोर में जाने के बाद हमें यहाँ पर सर्च करना है IXI गो। ये जो दूसरे नंबर का आपको दिख रहा है IXI गो ट्रेन, इस पर क्लिक करते हैं। और ये जो शुरू में ही है इंडियन रेलवे एंड ट्रेन PNR स्टेटस, मेरा अपडेट मांग रहा है, इसलिए मैं अपडेट कर लेता हूँ। चलो मैं इतने आपको इसके फ़ोटो वगैरह दिखा देता हूँ। ये कुछ इस तरीके के इसके फ़ोटो है। चलो 44 MB का ऐप है, अभी इंस्टॉल हो रहा है। बहुत अच्छी ऐप है, आपको इसकी ज़रूरत किसी भी टाइम कहीं भी पड़ सकती है। मैं भी इसे अपने आईफोन में 24 घंटे रखता हूँ। ये इसके कुछ फ़ोटो है। और ये इंस्टॉल हो गई बस। चलो इसे हम ओपन कर लेते हैं। हमने ओपन की। इस तरीके का इसका इंटरफेस मिलेगा, तो नेक्स्ट कर दो। ये नेक्स्ट, इसे यस कर दो, अलो कर दो, स्काइप कर दो ऊपर से। चलो तो हम कोई ट्रेन सर्च करते हैं। तो ये जो आपको चौथे नंबर का इसमें ये चमक रहा है स्टेशन स्टेटस, इस पर हमें क्लिक करना है। और मान लीजिए हम इस टाइम अभी दिल्ली में, और दिल्ली से हमें जाना है पटना, तो उसके लिए हम ट्रेन देखते हैं और ये सर्च पे क्लिक किया। लगता है अभी इसके लिए कोई ट्रेन नहीं है, इसलिए हम कुछ और सर्च करते हैं। हम लखनऊ सर्च करते हैं, और ये लखनऊ की ट्रेन आ गई जो कि, चलो अब इस पर क्लिक कर देते हैं। अब देखते हैं कि ये ट्रेन इस टाइम कहाँ है। तो ये जो दूसरे नंबर का आपको रनिंग स्टेशन दिख रहा है, इस पर क्लिक करते हैं। ये आप देख पा रहे हो इस टाइम दिल्ली में है ट्रेन, वहाँ से चलेगी 2:15 पे। और इस तरह आगरा को होते हुए, फरीदाबाद को होते हुए, ये लखनऊ को होते हुए इसका लास्ट स्टॉप देखते हैं क्या है। यह है पूर्वा मुजफ्फरपुर। ओके, इस तरीके से हम कोई भी ट्रेन किसी भी टाइम कहीं भी हो ट्रेन देख सकते हैं, और इसका टाइम वगैरह भी देख सकते हैं, किस टाइम चलेगी, किस टाइम कहाँ पर पहुँचेगी। और इसमें ये रनिंग स्टेशन है, बुक टिकट भी है इसमें, और आपको इसमें बहुत सुविधा मिल सकती है। मैं कहता हूँ जब भी आप कभी ट्रेन के सफ़र में हो तो ये ऐप आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी।